स्वामी जी अब वक्त हो गया है सवालों को शामिल करने का। और पहला सवाल प्रिया पांडे का है। 15 दिन से बुखार और सूखी खांसी थी उनको। तबीयत अब ठीक है लेकिन खांसी है और आवाज चली गई है। वो आवाज कैसे वापस आएगी? आवाज चली गई, ये थोड़ा सा कहने में भी अजीब लग रहा है। क्या ऐसा होता है? टोनल क्वालिटी तो पक्का चली जाती है। प्रिया पांडे जी की आवाज पूरी आएगी जो मैं बता रहा हूं। एक तो ये दबाएं कपालभाति करते करते, और बहुत जरूरी बात बता रहा हूं, वो लवंगादिवटी खदरादिवटी या सबसे अच्छा ब्रोनकोम चूस ले। प्रिया जी ध्यान से सुनिए, ब्रोनकोम चूस ले, यहां से पॉइंट दबाए और कपालभाति करते रहे। 100 ग्राम ये एलोवेरा ले लेना, इसमें 20 ग्राम अमरूद के पत्ते डाल लेना, 10 ग्राम कच्ची हल्दी, और इसको मिक्सी में डाल के इसको पत्ते सहित, इसको कोई ऊपर से छिलका छुलका नहीं उतारने की जरूरत नहीं, कोई इसका पल्प लेने की जरूरत नहीं, पूरा का पूरा पत्ता उसको मिक्सी में घोट ले अच्छे से। और उसी में थोड़ा सा यज्ञ की भस्म मिल जाए या बहेड़ा पाउडर हम उपलब्ध कराते हैं, बहेड़ा मिलता है पतंजलि का ना, ऐसे इसमें पाउच में मिलता है बहेड़ा ले ले, और उसमें 2 ग्राम वो भी डाल दे, उससे गरारा कर ले। 1 से 3 दिन के अंदर ही प्रिया जी आप लिख करके फिर बता देना इंडिया टीवी को कि आवाज लौट आई है। आवाज लौट आएगी। खाली पेट स्वासारी और खाने के बाद करक्यूमिन गोल्ड और ब्रोनकोम इसको भी ले लें, इससे गला भी अच्छा हो जाएगा। आप एक और भी प्रश्न पूछ रहे थे, वापस खोई भी उनकी जुबान वापस लौट आएगी। कपालभाति के साथ साथ उज्जाई भी कर ले ऐसे, और उष्टासन करो बेटियों, उष्टासन कीजिए, सर्वांगासन, हलासन और ये उष्ट्रासन एक साथ करो, फक्स छट झट से। उष्ट्रासन बड़ा अच्छा होता है, ये उज्जाई प्राणायाम बड़ा जबरदस्त होता है, और ये पॉइंट हाथ में पैर में दोनों जगह। और ये उष्ट्रासन कर ले थोड़ा जी, सर्वांगासन हलासन कर ले, आवाज पूरी लौट आएगी। आप कार्यक्रम में के शुरुआत में बोले थे बहुतों के नाखून पक जाते हैं और नाखून मोटे मोटे हो जाते हैं, हाथों के पैरों के सर्दी में बुरी हालत हो जाती है। इम्यूनोग्रिट खाली पेट, इम्यूनोग्रिट कायाकल्प या सोरोग्रिट खाली पेट, और खाने के बाद उसमें करक्यूमिन गोल्ड ले लें 2-2 गोली पूरी तरह से। या हाथों की अंगुलियां, अंगूठे और ये सब पक जाते हैं, काले पड़ जाते हैं, नेल्स पूरे अच्छे हो जाएंगे। इसी दिन स्वामी जी ये विषय विस्तार में भी लेंगे। विटलों की जो परेशानी है वो सर्दियों में होती है, नाखूनों के पास जो पकने की आप बात कर रहे हैं, विटलों की परेशानी, वो फिर किसी दिन विस्तार में और लेंगे। एक और सवाल स्वामी जी कमलेश शर्मा का है। वो ये पूछ रहे हैं, उनकी उम्र 55 साल है और पिछले 3-4 साल से पेट में दर्द और गैस की परेशानी बनी हुई है। तो स्वामी जी ये तो बहुत लोगों की परेशानी है, गैस है कि छूटती नहीं और पेट में दर्द जो है वो बना रहता है। मंडूकासन वज्रासन में बैठ के अथवा ऐसे पद्मासन में बैठ के आगे झुक गए, योग मुद्रासन, ये पेट के लिए बेस्ट है। और लेट करके पवन मुक्त आसन, खाली पेट लिवोग्रिट ले ले, सुबह दोपहर शाम 3 बार, और खाने के बाद लिवामृत ले लिया। और थोड़ा गैस है तो थोड़ा गैसर चूर्ण, अथवा आंतों में सूजन है तो पुनर्नवारिष्ट, थोड़ा कब्ज रहता है तो अभयारिष्ट। अपने आवश्यकता के अनुसार इसको तय कर लें, पेट का दर्द आज से ठीक हो जाएगा। मंडूकासन, योग मुद्रासन, पवन मुक्तासन के साथ साथ कपालभाति करते समय पिंडलियां दबाने का मैं हमेशा कहता हूँ, बात तो छोटी सी लेकिन बड़ी महत्वपूर्ण है। मेरा बचपन में जब मैं तेज दौड़ लगाता था, लॉन्ग जंप, हाई जंप करता था, तो पेट दुखने लगता था, तो माता जी बोलती थी नले भर गए बेटे तेरा। तो थोड़ी सी सौंठ, थोड़ी मेथी, उसमें हल्का सा नमक डाल के खिला देती थी, पेट दर्द ठीक हो जाता था। बातें छोटी सी है लेकिन ये बड़ा समाधान है। अगर